आज मैं अपने नन्हे मुन्ने बच्चों की मर्ज खांसी के बारे में बताने जा रही हूँ। अक्सर बच्चे मौसम की तब्दीली की वजह से और ठंडी और शकील चीज़ें खाने से उन्हें चेस्ट प्रॉब्लम हो जाता है, बाज़ औक़ात छाती रुक जाती है, गला ख़राब हो जाता है, छींकें आती रहती हैं, नज़ला ज़ुकाम भी लाहक हो जाता है। इन प्यारे प्यारे बच्चों के लिए आसान सा सस्ता सा शरबत बताने लगी हूँ, चीज़ें नोट कर लें। गुल बनफशा 50 ग्राम, गुल गाउसबान 50 ग्राम, मुलट्ठी 50 ग्राम, ये तीनों चीज़ें 150 ग्राम आपने ले लेनी है। इनको मोटा मोटा कूट लें और 450 ग्राम चीनी डालकर मारूफ तरीके से शरबत तैयार कर लें। इंशाल्लाह ताला आपके प्यारे बच्चे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये नंबर मेरे स्क्रीन पे चल रहे हैं। जिनको ये नुस्खा समझ में ना आए, मुझसे मंगवाना चाहें, घर बैठे भी आपको मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।